हेलो एवरीवन। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक सिल्वर प्रोडक्ट की अनबॉक्सिंग वीडियो जो कि मैंने जोधपुर के अलंकार ज्वेलर से ऑर्डर किया है। सबसे पहले बात करते हैं पैकेजिंग की। इसकी पैकेजिंग बहुत अच्छी है। मुझे वेलवेट का ज्वेलरी बॉक्स रिसीव हुआ है इसके साथ। ये कुरियर मुझे 1 वीक में डिलीवर हो गया था। तो ओवरऑल इनकी सर्विस बहुत अच्छी है। तो बात करते हैं प्रोडक्ट की। सिल्वर हैंड मंगलसूत्र है ये। हैंड मंगलसूत्र आजकल बहुत ट्रेंड में है। ये 92.5 प्योर सिल्वर का है। अगर बात करें इसकी क्वालिटी और फिनिशिंग की, ये बहुत अच्छी है। ये पहना हुआ भी बहुत ही प्यारा लगता है। लिंक और मोर डिटेल्स के लिए आप डिस्क्रिप्शन चेक कर सकते हैं वीडियो का। बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब माय चैनल एंड लाइक एंड शेयर दिस वीडियो विद योर फ्रेंड्स।